हेलो मिस्टर उत्कर्ष जी, आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। आपसे किसी को जरूरी बात करना है। उत्कर्ष जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपको कोई तहे दिल से याद किया है। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए।